Hello friends, welcome to ProTalent, and this is our 40th session on 5 words per day. Now, we started a journey some around 1.5 months back to help you out with 5 words per day. And we thought to give you 200 high frequency words with English language. हमने ये सोचा था कि हम आपको ऐसे 200 words देंगे जो competitive exam में सबसे ज्यादा बार आते हैं. ठीक है? और ये मुहिम में, we started with session 1. And now we are ending this particular module. And this has been a wonderful journey. And this is our 48th session. And in this session, we are talking about contemporary issues. That means contemporary words. Words which are used nowadays in the newspaper. And they are specific verb. Aisa nahi hai ki word pehle use nahi hote the. Aisa nahi hai. But jyadatar, aajkal akhbaron mein ye thoda sa jyada dikh raha hai. Possibly, aajkal inki baatein jyada ho rahi hai. So let me start to talk about the first word called annotate. Bahut hi mazedar sa word hai, annotate. Okay, so it is a kind of strategy for reading articles. Theek hai, kya hota hai bata deta hu main. Theek hai, this is how. So when you are reading it, you circle it, you write it, uske upar kuch aap likhte ho, you put lot of a kind of charts on it, lot of sticks on it. To ye sab cheeze jo aap karte ho usko kya bolte hai? Annotate. Okay, so annotate is a kind of illustration or interpretation or observation. Okay, they are basically a sort of understanding the written language. It is primarily meant for textbook and written part. Usko kis tarike se yaad rakhna. This is what basically the idea. So opposite kya hoga uska? Neglect, blank, heedless. Hai na? Matlab usko dhyan nahi dena. Okay, look at this sentence. James decided to annotate his video with voiceovers, which really added to overall clarity of content. So annotate matlab video ke saath saath niche uske bare mein kuch likhna. That is very important. That's how the word called annotate. So what are the similar word to that? Similar word are glossary, illustration, interpretation, observation, elucidation, footnote lagana. Okay, chaliye, great. So that's the first word. And we have a next word which is connected to the same idea called transcribe. That is to make a copy of, or to, you can say, convert that into a kind of copy, duplicate, okay, or reproduce or rewrite or tape record or transfer or transliterate or write down. These are the kind of similar word with transcribe. Okay, transcribe karna, that is to convert from one part to another. That is primarily usko likhna. There is also a massive volunteer effort to correct any errors generated by computer and to transcribe handwritten material. Ek bahut hi famous website hai jo Urdu language ko transcribe karti hai. That is called Rekhta. Rekhta, R-E-K-H-T-A, Rekhta.org. Aap bilkul usko visit kar sakte hai. Wahan pe kya hota hai? It is Urdu is transcribed. ठीक है, जो भी handwritten सामान है, पुरानी बहुत सारी उर्दू में लिखी हुई चीज़ है, उसको है ना digital format में convert करने का काम किया जा रहा है. That is by Rekhta. That's called transcribe. So क्या होता है transcribe? Piano notes are transcribed. है ना, music notes are transcribed. Okay. So basically क्या होता है? अनुलेख करना, प्रतिलेखन करना, नकल करना. This is how the word would be. और उसका opposite क्या हो जाएगा? Ignore karna. Okay, chali, great. So with this we have discussed 14 words. Kaun se? Copy out, duplicate, engross, interpret, reproduce, rewrite, set out kind of words we have discussed. So far it has become 24 words. Coming to next word called immune. Immunity hoti hai hamare body ki, immunity system hoti hai, theek hai, aur agar wo kharab ho jaye to kya bola jata hai, hai na? This is HIV, AIDS hota hai, hai na? हमारी बॉडी की इम्यूनिटी बिगड़ जाए तो एड्स कॉल्ड एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिस्टम एंड सिंड्रोम रादर एंड सो दैट इज कॉल्ड एड्स. सो दिस इज इम्यून. इम्यूनिटी होती है रेजिस्टेंस फ्रॉम अ पर्टिकुलर इंफेक्शन और अ टॉक्सिन. ठीक है, प्राइमरी बॉडी में एंटीबॉडीज होती है जो इनके सामने लड़ती है और एक रेजिस्टेंस देती है. सिनोनिम क्या बनेगा उसका?
रेजिस्टेंट, ठीक है, अनसेसेप्टिबल, नॉट वल्नरेबल, नॉट ओपन टू. अब ये इम्यूनिटी वर्ड कैन ऑल्सो बी यूज इन अ गवर्नेंस सिनेरियो. प्रेसिडेंट गेट्स इम्यूनिटी व्हेन प्रेसिडेंट इज इन द ऑफिस, ही गेट्स इम्यूनिटी. उनके ऊपर कोई सिविल या क्रिमिनल केसेस नहीं चलेंगे, उनके ऊपर इम्पीचमेंट होगा, उनको निकाला जाएगा, तब जाकर वो है ना उनके ऊपर सिविल या क्रिमिनल केसेस लगेंगे. सो एनी पर्सन हु इज होल्डिंग वेरी इंपॉर्टेंट पोस्ट लाइक प्रेसिडेंटशिप इन अवर कंट्री, तो उनको इम्यूनिटी मिलती है. मेकिंग गुड ग्रेड्स एंड हैविंग अ ग्रेट बिहेवियर डिड नॉट नेसेसरली मेक स्टूडेंट्स इम्यून फ्रॉम द स्कूल प्रॉब्लम्स. ठीक है भाई, अच्छे ग्रेड लाना और अच्छी तरीके से बिहेवियर करना वही सफिशिएंट नहीं होता है, अ लॉट ऑफ अदर थिंग. ओके, एंड एंटोनिम्स क्या होता है? हिंडर्ड, ससेप्टिबल, अनगार्डेड, अनप्रोटेक्टेबल, वल्नरेबल. दिस आर द काइंड ऑफ वर्ड अवेलेबल कॉल्ड, दिस इज कॉल्ड इम्यून सिस्टम. ठीक है, इम्यून सिस्टम हमें वायरस है ना, कैंसर, फ्लू, उससे प्रोटेक्ट करता है. और इसीलिए ठंड के समय में लोग बोलते हैं च्यवनप्राश खाओ, च्यवनप्राश खाने से अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है. दिस इज वॉट दे आर डिस्कसिंग. ओके, एनी वे, सो दिस इज कॉल्ड रेजिस्टेंट है ना, नॉट सब्जेक्ट टू और नॉट लायबल है ना, अनसेसेप्टिबल, नॉट वल्नरेबल, नॉट ओपन. ओके, सो दिस आर द काइंड ऑफ वर्ड. अपोजिट क्या होगा? ससेप्टिबल, अनगार्डेड, अनप्रोटेक्टेड, ठीक है, वल्नरेबल. ठीक है, तो दिस आर द काइंड ऑफ वर्ड्स अवेलेबल. मूविंग फर्दर टू नेक्स्ट वर्ड कॉल्ड ट्रिवियल. ट्रिवियल का मतलब होता है अनइम्पॉर्टेंट. ओके, जिसकी कोई वैल्यू नहीं है. ठीक है, सो बेसिकली क्या होता है ट्रिवियल? ट्रिवियल लोग, बहुत सारे लोग ट्रिविया कलेक्ट करते रहते हैं. ठीक है, दे ट्राई टू कलेक्ट सर्टेन इंफॉर्मेशन विच हैज सिग्निफिकेंटली नो वैल्यू बट यू लाइक इट एंड यू कलेक्ट इट. फॉर एग्जाम्पल, कुछ लोग होते हैं शाहरुख खान के फैन है, तो शाहरुख खान के बारे में ऐसी ट्रिवियल इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं जिसकी वैसे कोई वैल्यू है नहीं, कि शाहरुख खान ने पहले दिन जब शूटिंग करने गया था कौन से कलर का शर्ट पहना था, DDLJ के लास्ट डे पे उसने क्या कपड़े पहने थे. ऑल दिस थिंग्स आर कॉल्ड ट्रिवियल एंड पीपल आर इंटरेस्टेड टू फॉलो इट. ओके, मैथमेटिक्स में व्हेन यू हैव एन इक्वेशन, ठीक है, जहां पे आपके पास कोई लेट्स से एक प्राइम नंबर हो जाता है, उसके दो ही फैक्टर है, तो उसके पास मतलब दे आर कॉल्ड ट्रिवियल फैक्टर्स. ठीक है, 1 and n, दे आर अनइम्पॉर्टेंट. ठीक है, बाकी जो उनके फैक्टर्स होते हैं, जो नॉन प्राइम नंबर है उनके जो फैक्टर होते हैं, दे आर कॉल्ड इंपॉर्टेंट फैक्टर्स, क्योंकि उसकी वजह से नंबर को तोड़ा जा सकता है. ठीक है, सो दैट इज हाउ द ट्रिवियल मींस. अपोजिट क्या हो जाएगा ट्रिवियल का? वेरी इंपॉर्टेंट, सिग्निफिकेंट है ना, विच इज यू कैन से कनेक्टेड टू लाइफ एंड डेथ, वेरी क्रूशियल. ओके, सो दैट्स हाउ द वर्ड कॉल्ड ट्रिवियल. अनइम्पॉर्टेंट, इनसिग्निफिकेंट, इनकन्सिक्वेंशियल, माइनर, नॉट वर्दी ऑफ बॉदरिंग अबाउट, पेटी इश्यू, पॉल्ट्री, ठीक है, काइंड ऑफ यू कैन से स्मॉल थिंग, लिटिल वैल्यू, इनकंसिडरेबल, इस तरीके के वर्ड बनेंगे. और उसके हिंदी में क्या होगा? घिसा पिटा, तुच्छ, मामूली, ये सब वर्ड उसके साथ बनेंगे. एंड देन वी हैव अ लास्ट वर्ड कॉल्ड रेमनेंट. रेमनेंट का मतलब होता है एबंडेंट. ठीक है, अ पार्ट और अ क्वांटिटी दैट इज लेफ्ट आफ्टर ग्रेट पार्ट हैज बीन यूज्ड और रिमूव्ड और डिस्ट्रॉयड. मतलब ऐसी कोई चीज छोड़ गई है, रिमेन है, रिमेनिंग ऑफ द वर्ल्ड, लेफ्ट ओवर्स है. ठीक है, सो दैट इज कॉल्ड रेसिड्यू और रेस्ट बोलते हैं. ठीक है, सो दैट इज हाउ द वर्ड वुड बी रेमनेंट. द एबंडेंट प्लांट वॉज अ रेमनेंट ऑफ टाउन्स वंस थ्राइविंग इकोनॉमी. ठीक है, सो जो भी एबंडेंट प्लांट है, ठीक है, वो पहले क्या था? बहुत ही थ्राइविंग इकोनॉमी हुआ करती थी और अब वहां पे कुछ हो ही नहीं रहा है और वो रेमनेंट कहा गया. ठीक है, और उसका अपोजिट क्या होगा? वेरी बेसिक है ना, कोर, वेरी मच नीडी और होल पार्ट ऑफ इट. ओके, सो दैट इज हाउ द रेमनेंट. जैसे दिस फेरोआ विच इज एन अमेरिकन इजिप्ट रेमनेंट. ओके, सिमिलरली इजिप्ट रेमनेंट्स आर पिरामिड्स. दिस पिरामिड्स आर इजिप्ट रेमनेंट्स. ठीक है, एंड सुपरनोवा रेमनेंट्स. सुपरनोवा एक स्टार होता है, स्टार ऐसे फट जाता है, उसके बाद जो छोटी छोटी चीजें बच जाती है दे आर कॉल्ड रेमनेंट्स. ठीक है, सो दिस आर द 21 वर्ड्स. रिमेन्स, रिमाइंडर, लेफ्ट ओवर, अवशेष बोलते हैं उसको, बाकी बचा हुआ, शेष बचा हुआ. अपोजिट क्या हो जाएगा उसका? कोर, लैक, मतलब वेरी मच नीड, वांटिंग और होल पार्ट ऑफ इट. ओके, सो इन दिस पर्टिकुलर वीडियो वी डिस्कस्ड सम अराउंड 79 वर्ड्स. रादर इन दिस पर्टिकुलर पार्ट वी हैव यूज्ड वर्ड्स विच आर कंटेम्पोररी इन द करंट न्यूज़पेपर. ओके, चलिए ग्रेट. सो विद दिस आई एम क्लोजिंग दिस पर्टिकुलर मॉड्यूल.
And by this, I'm closing this entire journey of 40 words. And I'm sure that you must have enjoyed this journey with us. Those students who are watching this for the first time, I suggest you to go through from session number 1 till session number 40 and repeat it many times for your competitive examination. These words are very crucial. Okay. And I'm very thankful to all of you to give us such love and such, you can say, response to this, our journey of these 40 words. I've seen a lot of people are continuously watching it and are putting a lot of comment on it. And those people who have continued this journey, it is all the best for them. You have done wonderfully, you can say, good work. And those people who have not done it, make sure that you do it. And I'm sure you'll do it. And this will be very useful to you. Okay. And when I'm closing this particular module, believe me, I will be continuing with another set of words. Again, not necessarily 5 words per day, but with another journey. Okay. But I think you'll have to wait for it and wait for my announcement for this particular part. Okay. Thank you very much for your love and support and all the best for your preparation. Thank you.